आज तो खांसी की शीशी में दारू डाल के लेके आया हूँ, कैसे पता चलेगा उनको। कहाँ गई? अरे मम्मी, यहाँ मेरी खांसी की शीशी पड़ी थी ना, कहाँ गई वो? अरे वो अरे वो तो बेटा मैंने तेरे पापा को दे दी, उनको खांसी आ रही थी इसलिए। पापा को दे दी। फंस गया। पापा। आसफ अली, मेरा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा।